दोस्तों, एक कमेंट आया था जो काफ़ी बेसिक सा ये प्रश्न है कि वैद्युत और विद्युत में क्या अंतर होता है। नॉर्मली अगर आपसे पूछा जाए तो बहुत कम ही लोग इस चीज़ का जवाब दे पाएंगे कि विद्युत और वैद्युत में क्या अंतर होता है, लेकिन दोनों में अंतर होता है। ठीक है, तो ये कमेंट एक छोटा सा बहुत ही अच्छा कमेंट आया हुआ था, इसलिए मैं इस पर एक वीडियो बना करके लेके आया हूँ। तो पूरी वीडियो को वॉच करिएगा, एक बहुत छोटी सी और बहुत अच्छी जानकारी आपको मिल जाएगी इन दोनों शब्दों के बीच में क्या अंतर होता है। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आर के श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं अपना चैनल टारगेट इलेक्ट्रीशियन। तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। देखिए, वैद्युत और विद्युत दोनों अलग अलग शब्द हैं। देखने में तो दोनों एक ही शब्द लगते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। दोनों शब्द अलग अलग हैं और इन दोनों शब्दों का अलग अलग अर्थ है, जिसमें से जो यह पहला शब्द है वैद्युत, ठीक है, वैद्युत, यह शब्द जो होता है इसका अर्थ होता है बिजली, मतलब हमारी इलेक्ट्रिसिटी, जो विद्युत, जो इलेक्ट्रिसिटी जो सप्लाई होती है हमारी, जो हमारे घरों में आती है, उसको हम वैद्युत बोलते हैं। ठीक है, वैद्युत ऊर्जा बोलते हैं उसे हम। जैसे कि एग्जाम्पल अगर हम इसका लें तो उदाहरण के लिए ये जिससे हमारे घर के चलने वाले उपकरण, जो हमारे घर में उपकरण है, जैसे कि हमारा प्रेस है, ठीक, मान लीजिए हमारा फ्रिज है, ये चीज़ें, मतलब जो इक्विपमेंट घर के हैं या कोई भी चीज़ जो मशीनरी है, हमारे बल्ब वगैरह जिस ऊर्जा से चलते हैं उसको हम वैद्युत बोलते हैं। ठीक है, अब आइए हम विद्युत पे बात कर लेते हैं। विद्युत, देख लीजिए दोस्तों, दोनों में थोड़ा सा अंतर है। विद्युत है, ये वैद्युत है। अब ये वैद्युत क्या होता है? वैद्युत का अर्थ होता है बिजली, लेकिन कौन सी बिजली? आकाशीय बिजली, मतलब आकाशीय बिजली। ठीक है, तो आकाशीय बिजली तो आप जानते ही हैं कि आकाशीय बिजली किसे कहते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि जिस साथी ने इस सवाल को पूछा था, जिस साथी ने इस चीज को कमेंट किया था कि वैद्युत और विद्युत में क्या अंतर होता है, तो उनको इस चीज का जवाब मिल गया होगा इस सवाल का कि वैद्युत का मतलब होता है विद्युत, जो हमारे घरों में इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई आती है। ठीक है, और जो विद्युत होता है उसका मतलब होता है आकाशीय बिजली, जो आकाश से बरसात के मौसम में धरती पर गिरती है, उसको हम विद्युत बोलते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर तो करिएगा ही करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आगे आने वाली वीडियोज़ जो इस चैनल पर अपलोड होगी उसकी सूचना आपको तत्काल मिल जाएगी, अगर आप बेल आइकन को प्रेस कर देंगे। तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक अपना बहुत बहुत ख्याल रखें और इस वीडियो को पूरा का पूरा ध्यानपूर्वक और धैर्यपूर्वक देखने के लिए आपका प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद।